एक कुत्ते का ब्लड निकाल के हम दूसरे को लगा रहे हैं। ऐसा हम क्यों कर रहे हैं? इस डॉग को हुई है जी कैनाइन पार्वो वायरस, और हमारे पास एक और केस था जो कुछ अर्सा पहले रिकवर हुआ है, 1 माह पहले रिकवर हुआ है पार्वो वायरस से। तो उसका ब्लड निकाल के हम दूसरे कुत्ते को लगा रहे हैं ताकि उसके अंदर जो है एंटीबॉडीज़ मौजूद हों और इसकी रिकवर होने में, इसके ठीक होने में वो इस चीज़ की हेल्प करे। ये सेम इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन होता है जैसे सीरम लगाया जाता है जानवरों को। तो हम डायरेक्टली, हमारे पास इतनी टेक्नोलॉजी नहीं है, इस वजह से हम डायरेक्टली ब्लड निकाल रहे हैं, ब्लड निकाल के लगा रहे हैं ताकि एंटीबॉडीज़ जो हैं काफ़ी हद तक इसके जिस्म में पहुंच सकें।